कचहरी, ब्रांड ऑफ अम्बेडकर नगर। साउंड चेक। ब्रांड ऑफ अम्बेडकर नगर। प्यारी चाहने वालों व मेरे शुभचिंतक भाइयों, आपसे यही प्रार्थना है कि जाने अनजाने में यदि हमसे कोई भूल हो गई हो या कोई चूक हो गई हो या मेरी वजह से किसी को कोई तकलीफ हुई हो, तो मैं उन लोगों से हाथ जोड़कर यही कहूँगा, क्योंकि हम उनको आगे इसी तरह और जलाते रहेंगे। कृपया हमें चाहने वाले इसे दिल पर ना लें, क्योंकि ये केवल सिर्फ कुछ जलनखोर प्राणियों के लिए ही है। धन्यवाद। चाहने वालों को मेरा हाथ जोड़कर नमस्कार है। दोनों हाथ उठाकर बोलो जय श्री राम। पल्ला को बंद कराइए, अपना पल्ला को बंद कराइए, बाहर रोड पे साउंड को निकालना है। हेलो, जितने मेरे डीजे के लड़के हैं वो पल्ले के पास जाएंगे और सभी मेले में आए भक्तों का ध्यान रखते हुए पल्ले को बंद कराएंगे, किसी को कोई चोट ना लगे।